हेलो एवरीवन, अ वेरी वार्म वेलकम टू एवरग्रीन मॉमी चैनल। सो गाइज, आज की वीडियो में मैं आपसे 5 हैक्स फॉर कोल्ड एंड कफ से रिलेटेड आज मैं बात करूंगी। ये मेरी बहुत ही फेवरेट है एंड ऑलमोस्ट ये सभी हैक्स मैं अपनी डॉटर हितिका पे मैं यूज़ करती हूँ। साथ साथ ये घर के मेंबर्स के लिए भी आप यूज़ कर सकते हो। जिस कंट्री में मैं रह रही हूँ यहाँ ये बहुत ही मीन्स कोल्ड कंट्री है, मीन्स बहुत ही इसकी टेम्परेचर ऑलमोस्ट माइनस में रहती है, लाइक 5, 10 समटाइम्स ये 15, 20 भी क्रॉस कर जाती हैं। एंड इस टेम्परेचर में हितिका किंडरगार्टन जाती है एंड उसे डेली उसे मीन्स 2 to 3 आवर्स उसे फील्ड में वो लोग प्ले करने को दिया जाता है। वंस इन अ वीक उसे ट्रिप पे ले जाया जाता है। समटाइम्स इतनी ज़्यादा ठंड रहती है कि जब वो नाइट में जब वो सोने के लिए जाती है तो कभी चेस्ट कंजेशन की प्रॉब्लम और कभी कभी एक बच्चे की एक अंदर से एक साउंड आती है, रनिंग नोज हो जाती है, स्टफी नोज हो जाते हैं और ड्राई कफ भी हो जाते हैं। तो इन सब में मैं ये 5 हैक्स में ज़रूर यूज़ करती हूँ अपनी डॉटर पे और मुझे काफ़ी इंस्टेंट रिलीफ मिलता है। वो कौन कौन सी हैक मैं यूज़ करती हूँ आगे मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी। सो गाइस, अगर वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। यहाँ पे आप देख रहे हो कि मैंने एक बॉटल में मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल में मैंने जायफल को डाल के रखा है। मैं हमेशा इसी तरह मैं जायफल को मैं डाल के रखती हूँ एंड हम सभी जानते हो कि जायफल के कितने फ़ायदे हैं एंड कि कोल्ड कफ में काफ़ी रिलीफ करता है। जब भी आपको मसाज करनी हो आप इस ऑयल की यूज़ करें। नेक्स्ट ऑयल मैं हमेशा बना के ये स्टोर ये भी मैं करती हूँ। यहाँ पे मैंने गार्लिक के क्रश पीसेस कुछ लिया है, हींग लिया है, अजवाइन लिया है। मस्टर्ड ऑयल को मैंने हीट करने को रख दिया है। अब मैं इसमें गार्लिक की जो क्रश किए हुए थी वो मैं डाल रही हूँ, हींग डाल रही हूँ, अजवाइन डाल रही हूँ। ये तीनों बहुत ही एंटी बैक्टीरियल एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ रहती है। साथ ही साथ जब आप इस ऑयल को जब आप प्रिपेयर करके जब आप बच्चे को बॉडी में मसाज करोगे ये काफ़ी अंदर से हीट प्रोवाइड करते हैं और ये काफ़ी इंस्टेंट रिलीफ देंगे कोल्ड एंड कफ में। नेक्स्ट हैक है मेरे यहाँ पे मैंने काऊ घी मैंने यूज़ किया है ½ स्पून। उसके बाद मैं यहाँ पे मैं शुगर में ऐड कर रही हूँ। हनी मैंने नहीं ऐड किया क्योंकि मैं उसे कुक नहीं करना चाह रही थी। अब मैं यहाँ पे पिंच ऑफ में यहाँ पे ब्लैक पेपर काली मिर्च में डालूंगी। अब इसे आपको थोड़ी सी कुक करनी है बॉयल होने तक। उसके बाद आप बच्चे को ठंडी करके इसे आप दे सकते हो। ये ड्राई कफ में साथ ही साथ ये जो जमी हुई कफ रहती है इसको ये मेल्ट करता है और बच्चे को पॉटी के थ्रू वो कफ निकल जाती है। तो ये आप ज़रूर ट्राई करें बच्चों के साथ। Baby Vicks is very effective at treating children's cough, congestion and sleeping problem. I usually apply Baby Vicks on my baby chest area, neck area, feet and upper nose area. And after applying Baby Vicks, I cover that part of area from blanket. Turmeric have many good properties. Try to give this turmeric milk before sleeping to your kids. Effective way to fight against cold and cough.